क्या आप अपने बच्चों की डेंटल हाइजीन पे ध्यान देते हैं? क्या आप उन्हें नाइट ब्रशिंग कराते हैं? बिकॉज इफ योर चाइल्ड इज हैविंग अ वेरी पुअर ओरल हाइजीन, तो जो बैक्टीरिया हमारे मुंह में होते हैं वही बैक्टीरिया गले से होते हुए उनके लंग्स में भी जाते हैं, जो उन्हें ज्यादा ससेप्टेबल बनाते हैं कोल्ड एंड कफ के लिए। तो अगर आपके बच्चे को बार बार कोल्ड एंड कफ होता है, बार बार टॉन्सिल्स होते हैं, तो एक बार उनका डेंटल चेकअप जरूर कराएं या उनके ओरल हाइजीन पर ध्यान जरूर दें। If they are not cleaning their teeth properly, especially at night time, this is a high time कि आप उनके हाइजीन पर ध्यान दें ताकि वो कोल्ड एंड कफ से भी बचे रह सकें। बाय बाय, थैंक यू।